दादाजी गेहूं रोपने जाना है। ठीक है बेटा, जाओ। चिंटू जाओ ट्रैक्टर लेके आओ। भैया ट्रैक्टर आ गया, तुम आगे आगे चलो, मैं पीछे से आता हूँ। बाय बाय दादाजी। ठीक है बेटा, जाओ। तुम इससे आगे नहीं जा सकते, रुक अभी तुझे बताता हूँ। दादाजी वहाँ पे एक आमदी हमको आगे नहीं जाने दे रहा है। सिपाहियों उस आमदी को जान से मार दो। दोस्तों आप लोग लाइक सब्सक्राइब कर देना।